economical and educational activities for the last few decades. Actually, IOA is a system, Majlis-e Mushawara, member alliance of the United World. Her exemplary work in the field of education and economic upliftment, particularly of Muslim women in the framework of Sharia, has set an example for others. She has presented paper in Islamic curriculum in first international conference on Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and school curriculum held in Tehran, Iran 2007, and was also awarded a certificate of honor for her work in Islamic education. IOA provides livelihood with dignity for resource poor women living in varied areas in India. We are driven by the vision of world where all Muslim women, in particular women from underprivileged backgrounds, enjoy full citizenship, earn with dignity and generate wealth and value for all. We are a professional Muslimas who are working with a pure intention of uplifting this Muslim community. Our aim is to level the employment field for disadvantaged women by providing livelihood options that enhance women's economic status with dignity. It is so depressing that visibility of Muslim girls in educational institutes is very low, and it is discovered that acute poverty is the main culprit. You know, poverty, it does not just deprive Muslim women from their right to education. It also leads to a lot of social evils, such as conflicts within the family, a lot of things which hamper the growth of the community at the most. One of the biggest and enduring myth is that it is our religion that stands in the way of Muslim women's progress. But I can say it with conviction that it is not Islam. It is not Islam, but poverty, which is the root cause. Islam, in fact, is a religion of justice and mercy. Poverty, unfortunately, kept the Muslim community not only poor, but backward, ignorant, superstitious, and illiterate. You know, only 15% from poor Muslim family are literate. Lack of literacy coupled with poverty leads to suppression of the community as a whole. Poverty is the bane for Muslim women. Poverty imposes serious psychological and physical stress on the women. Once the underprivileged, illiterate woman is married off, her responsibility, her family does no more take her responsibility, so she cannot go back to her family. So, some end up working in government factories that leave them depressed, that leave them deprived, laborious, and abused. These underprivileged women are illiterate. They don't know how to work. They don't have any education. But you know what they can do? They can stitch. They can do a lot of handwork. This is their life, and this is how they support their family. Now, what are we aiming to do? Our key achievement over the last 25 years include providing employment to these underprivileged Muslim women. See, giving zakat is a one-time solution. It's a temporary thing. We are not looking for temporization here. We are looking for rather a permanent solution. We, inshallah, are planning to set up small businesses for all these women who are not educated, who are not literate in that sense. But we will get them to make things like bed sheets and stuff, which I will show you, which I was already doing since past 30 years. So we'll be putting small businesses for them. So inshallah, if now they are zakat takers, in future, say around 5 to 10 years, they'll be zakat givers, inshallah. IOA has modified their artwork and has freed them from exploitation of exporters. You know, we have the survey, we have a full documentation wherein exporters have exploited this women at a very large extent. We used to get literally 15-20 rupees for stitching the entire kurti of a woman, which is rather very less. So what we have done? Hello. What we have done in the
past, the same 15-20 rupees which the exporters used to give them, which was a clear exploitation of the work, we give them 500 rupees, alhamdulillah, and we sell the same product in the market with the same rate. So we are welcoming corporate orders because the population of these women is huge. We are good with getting the things from them. We are good with marketing. We get the things from them, we get the marketing done. But we are struggling with sales. And inshallah, we are looking on your part to help us with sales also. Just providing them with employment isn't enough. As I said, they are not educated, they are illiterate. So IWA takes a lot of workshops which deals with domestic violence. Poverty, as I said, leads to domestic violence also. We take pre-marriage counseling, we take workshops on parenting, we take workshops on importance of getting educated. We guide them on new things like if they know how to stitch, we give them stitching work. But those ladies who do not know all these things, we give them new things like soap making or something else which is in demand in the market. But you know, I recognize the only way to ensure the full participation of women globally is by reclaiming religion. So we take out various workshops wherein we educate them about authentic Islam, about authentic Islamic teachings and how they are supposed to practice Islam. Alhamdulillah. I will show you some of the products of IWA. Activities undertaken by IWA. Providing home-based employment to underprivileged Muslim women so that they can financially independently and financially work under high-end job. One such example is Sister Nilofer, engrossed in her Korshia works. Then we have Sister Shabana looking after her kid in between her work. So this gives them flexibility to work along with they being there at their home and looking after their kids. IWA has modified the artwork of skilled Muslim women, which has given them tremendous new opportunities. Identifying talents in slums and providing them with vocational training programs in handicrafts, fine embroidery making, bamboo crafts, reuse of waste cloths, etc. Handicraft gifts made by slum dwellers. Then we have women trained to do modification of Lucknowi art, bamboo art. See, these are notebooks and notepads. We have made small groups of women. These are self-help groups. They are located in Mumbai and Bihar and Calcutta, Bangalore. Our upcoming project involves a Muslim lady coming from Bangalore who has 400 women under her. So inshallah, she'll be joining us for this work. We have a center at Nawara, which is located in Bihar. We have put an IWA center and we have also built a Masjid Alhamdulillah. We have 300,000 women working under IWA Alhamdulillah. And all this work we do. This is the project of masala making. These are the ladies from Vikhroli, Mumbai. Ambujwari Malar. This area is a landfill where groundwater is located at 30 feet. So what have we done? IWA provided bore well, which is still operational, alhamdulillah. IWA helped in reconstruction of masjid in Ambujwara Malad. IWA helping women to get social justice. So it's a very, very comprehensive work. Alhamdulillah, day before yesterday, the trust undertook to deliver 10,000 nutritious food pack to poor in various states of India. IWA is also organizing national exhibitions in each city where they can interact and get opportunities for their business with each other. It helps women to earn their livelihood by also providing them platform to exhibit their talent in a financially rewarding manner. IWA invites traders to give orders directly to IWA ladies. IWA products include handicrafts, garments,
home furnishing decors, handmade jewelries, handmade bags, office accessories. These are all handmade products. Goodly loan for the year after. Sadaqa is a temporary solution, not permanent. Permanent solution is to make this Muslim of financially independent. As I said, today the zakat takers will be tomorrow's zakat givers, inshallah. There's a hadith once Hazrat Umar was inspecting the market, and a young woman called to him and said, "Oh Amirul Mumineen, my husband has died and children are too small who can do any farming. I also do not own a piece of land which I could cultivate for our sustenance. I also do not have any animal that can give milk to my children. I am afraid they will die of hunger. I am daughter of Khalaf bin Ayman Ghaffari, who was the companion of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam." Now before the woman could complete her talk, Hazrat Umar got up and welcomed her and said, "Oh sister, come and take these two gunny bags full of food and some cloths and some money with camel. May Allah subhanahu wa ta'ala send some more help in our baitul maal before you finish this food." So what does it mean? Why did Hazrat Umar radiallahu anhu help her? Because she was a widow, she had two small kids who cannot work for their livelihood, and no land, neither any livelihood. In France, women had their rights in baitul maal. In today's world, there are still many such khawateen with good family background stretching their hand for help and coming to us. Their number is increasing day by day. They come to us. If we are not providing that service, we send them to the NGO which does. They go to that NGO, they have to go to 10 such places, and it doesn't look good. It is an alarming situation and an emergency need for the Ummah. We need to form a zakah system, including of such zakah deserving khawateen, so that the real benefit of zakah can be completely enjoyed and benefited. Ummah needs you, we all need you. By giving us few percentage of your zakah amount, by assisting us in various projects, collecting donations, donating land, buying raw materials for the products, sponsoring a group of Muslim women, or educating Muslim girls. Now, to conclude my presentation, why am I here being a doctor? This is very important for me to say. I feel my community is my responsibility. I just cannot ignore the worsening condition of this lower strata of Muslim community. I am responsible for them. Secondly, the Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam said, "Take advantage of five before five. Your youth before your old age. Your health before you get sick. Your riches before you become poor. Your free time before you become busy. And your life before your death." So Alhamdulillah, I'm young and I'm contributing. How can you contribute? Thank you so much. Jazakallah khair. The presentation. I request Usman Nahid, the president, the president and founder of IWA, to come on stage. आप सबको अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। मुझे बहुत खुशी है कि जो लोग यहाँ तशरीफ लाए वो रमज़ान और फिर ये गर्मी सख्त और फिर दूरी सफ़र ट्रैफिक उसके बावजूद जो हज़रात यहाँ पर हैं, मैं तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करती हूँ, क्योंकि ये कोई आसान बात नहीं है। अपने सब आराम से रहना चाहते हैं और ये मिली मसाइल जो है ये खासे ड्राई होते हैं से औरतों के जो मसाइल हैं उनमें माशरे में दिलचस्पी बहुत कम लोगों में देखी गई है, लेकिन जिनमें देखी गई है उन सबको हमने इनवाइट किया है
हो सकता है कि कुछ हजरत अपनी किसी मजबूरी या नहीं आए। वैसे भी बहुत शॉर्ट हमने गैदरिंग रखी थी और हमने सोचा था कि बहुत खास खास कंसर्न लोग जो हैं वो इसमें आए, क्योंकि इसका मकसद जो है वो महज ये है कि हम अपनी बात पहुंचा दें। मार्केटिंग नहीं है यहाँ पे, जो आईवा के प्रोडक्ट रखे हुए हैं उनकी आज सेल नहीं है, सिर्फ डिस्प्ले किया ताकि लोग देखें कि औरतें कितनी मेहनत से किस किस शहर में क्या क्या काम कर रही हैं। मैं आईवा के काम पर अभी आपके सामने अनीका, डॉक्टर अनीका ने प्रेजेंटेशन दिया, माशाल्लाह बहुत अच्छा है उन्होंने प्रेजेंटेशन। ये पूरा ग्रुप जो हमारे साथ है अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें डॉक्टर हैं, रिसर्चर्स हैं और अकेडमिशियंस भी हैं। तो मैं ये सोचती हूँ कि और हमें क्या चाहिए, जो लेबर क्लास है, जो तबका परेशान हाल है, उसके लिए इस वक्त जो जरूरत महसूस हो रही है वो सच्चा कमेटी ने जो रिपोर्ट दी थी उसमें जो कहा गया था कि मुसलमान बिलो पॉवर्टी लाइन जी रहे हैं और मुसलमान औरत डेंजरस लाइन क्रॉस कर चुकी। तो ये एक इमरजेंसी सिचुएशन है जिसके बाद कोई दूसरा ओपिनियन हो ही नहीं सकता सिवाय इसके कि हम ये काम करें। अब इस काम को करने के लिए अगर हम मुस्लिम कम्युनिटी की साइकोलॉजी को समझें कि उसके प्रॉब्लम्स एंड इश्यूज क्या हैं, क्यों तो ऐसा हुआ कि 47 के बाद आज ये नौबत हम देखते हैं कि मुसलमान जो डोनर कम्युनिटी थी, जो खुद ज़कात देने वाली कम्युनिटी थी, आज सारी झुग्गी झोपड़ियां उसी की हो गई, सारी बस्तियों में वही नजर आते हैं। दूसरा ये कि जब पार्टीशन हुआ उस वक्त बहुत सारे मसाइल हमें हल किए थे, मदरसे के मसाइल थे, हमारे दीनी तालीम का सिस्टम हमें मजबूत करना था, लेकिन इकोनॉमी की तरफ जनरली हमने कभी नहीं सोचा, ना मर्दों की ना औरतों की। तो मर्दों का किसी ना किसी तरह से कोई रास्ता उन्होंने निकाल लिया, लेकिन हालात अब ये हो गए हैं कि हर फैमिली हर कम्युनिटी में दोनों लोग कमा रहे हैं तब थोड़ा सा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ऊपर आता है। अब अगर हम ये हालात देख रहे हैं कि जो झोपड़पट्टी में हमारी कम्युनिटी चली गई, जो वक्फ करती थी जमीनें, ज़कातें देती थी, तो ये तबका जो है इनमें बहुत सारे लोग जो इस वक्त हमारे पास आ रहे हैं उन्हीं की वजह से ये प्रोग्राम, उन्हीं की फिक्र में हमने ये प्रोग्राम किया है कि वो लोग शराफा के खानदान से वो लोग हैं, वो औरतें कभी जाती नहीं, कभी कहती नहीं अपनी बात। वो लोग ऐसे नहीं है कि वो किसी के सामने दस्ते सवाल दराज करें, वो अपने आप को ज़कात का मुस्तहिक भी नहीं समझती। कभी कभी वो सैयद है, जो उनके जहनों में ये है कि सैयद ज़कात नहीं ले सकते। तो ये लोग एनजीओस के पास आते हैं। अब इनके मसाइल जब हम सुनते हैं तो हमारा दिमाग चला जाता है, शौहर उनके बीमार हैं, कैंसर हो गया, हार्ट अटैक हो गया या कोई और सीरियस बीमारी हो गई, उनके इलाज के खर्चे ही उठा रही। अपने बच्चों की, चार बच्चे हैं तो कोई दो कॉलेज में जा रहे हैं, जो स्कूल में जा रहे हैं उनके खर्चे इनके जिम्मे, 60-70 हज़ार के करीब फीसें रखे होती हैं। उसके बाद घर के खर्चे उठा रही हैं, बाजार भी इन्हीं को लाना है। तो किस हद तक कोई औरत काम कर सकती है, किस हद तक झेल सकती है, उसकी क्या बर्दाश्त है? क्या हम ये कभी अपने घर की औरतों के लिए सोचते हैं ये बातें? और ये जिम्मेदारी किसकी है? हम क्या समझते हैं कि ये ज़कात का हमने एक फर्ज पूरा किया और हम अल्लाह के नज़दीक सुरखरू हो गए? हमसे सवाल नहीं होगा इन लोगों के बारे में, पूछा नहीं जाएगा? तो आज की मीटिंग हमने खास तौर से इसलिए बुलाई है कि हम अक्सर देखते हैं कि लोग ज़कात बांटते हैं 500 रुपए करके, मदरसे वालों को देते हैं, मदरसों की भी कोई तहकीक नहीं हो रही। मुझे अंदाजा नहीं कि कितने हजार करोड़ एग्जैक्टली, कोई फिगर अभी नहीं, लेकिन कल किसी ने मुझे बताया, मौलाना बुरहानुद्दीन साहब जो मरकज़ुल मारिफ के हैं, उन्होंने बताया कि 1,098 करोड़ के करीब ज़कात जो है वो निकल रही है, लेकिन फिगर जो आवाम में राइज है वो इससे कहीं ज्यादा राइज है। तो अगर इतनी ही निकल रही है तो उसमें औरतों का हिस्सा कहाँ है?
और क्यों नहीं औरतों के लिए मखसूस किया गया, जबकि बैतुल माल का सिस्टम जो था वो बेवा औरतें, मुतल्लकात और यतीम बच्चे, ज्यादातर कॉन्सेप्ट जो था वो ये था। दूसरी तरफ एक सुनना ये भी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हदीस शरीफ आती है कि एक शख्स जब मांगने आया, साईं आपके सामने मांगने आया, तो आपने उससे फरमाया कि तुम्हारे पास क्या है, तो उसने कहा कि मेरे पास कुछ नहीं, कि नहीं कुछ तो होगा, तो कहा एक प्याला है, कटोरा है, तो कहा कि जाओ जाके उसे बेच के आओ। वो दो दिरहम में बिका, दो दिरहम जब आए उससे हथौड़ी का फलवा खरीद के लाओ, वो फलवा खरीद के लाया, तो आपने लकड़ी अपने हाथ से उसे जोड़ के दी, हथौड़ी बनाई और कहा कि जाके इससे लकड़ियां काटो, 15 दिन तक मत आना, 15 दिन बाद आके मुझे रिपोर्ट करना। 15 दिन बाद जब वो आया तो उसकी 10 दिरहम आमदनी हो चुकी थी। तो इसका मतलब है कि सुन्नत ये नहीं है कि हम सिर्फ ज़कात ऐसे ही अदा कर दें, सुन्नत ये है कि आप इन नादार मजबूर बेबस लोगों को उंगली पकड़ के अपने साथ चलाएं। जो भी हमारे काम है, जो भी हमारे बिजनेस है, बेहतर तो ये है कि उसमें इनको साथ एम्प्लॉयमेंट दें। कोई कंस्ट्रक्शन में कर रहा है तब प्रेफरेबली इन लोगों को साथ लेंगे, कोई कुछ कर रहा है। औरतों का जहां तक मसला है उसमें जैसे अभी हमारी एक बेटी डॉक्टर अनीमा ने ये बात कही कि इस्लामी दायरा का मुसलमान के लिए, मुसलमान औरत के लिए खुद हुकूमत भी कई दफा कंफ्यूज होती है कि इनके लिए क्या सजेस्ट करें, किस तरह से सजेस्ट करें, क्योंकि इन्हें पर्दा करना है, इन्हें घर बार की तरफ बहुत इनका ध्यान है, इनके मर्द जो है इनको इजाजत नहीं देते, तो ये सारी चीजें जो है इनको कोई चैलेंज नहीं किया जा सकता, न करना चाहिए, क्योंकि ये नेचुरल चीजें हैं, ये सोसाइटी है हमारी, हम अपनी सोसाइटी को उनके मिजाज के मुताबिक हम ट्रेन करें। मिसाल के तौर पर बिहार में हमने कारवा निकाला, और बिहार कारवा था सैयद हामिद साहब का पूरा ग्रुप था, उसमें खवातीन की जिम्मेदारी मुझे दी गई थी, उसमें राबड़ी देवी आई, राबड़ी देवी चेयर कर रही थी उस जमाने में, तो उसमें राबड़ी देवी चेयर कर रही थी, तो उन्होंने अपनी तकरीर में बहुत जोश में ये कहा कि जब पूरे बिहार का हमने दौरा किया और उन्होंने कहा कि बहुत कामयाब दौरा रहा, मैं औरतों के लिए कुछ करना चाहती हूँ, लेकिन वो एक औरत तो है लेकिन एक नॉन मुस्लिम औरत है। उन्होंने कहा कि मुसलमान औरतों के लिए 2000 पाउंड की दुकानें गिफ्ट करती हूँ। पहले ये सवाल हमारे लिए था कि कौन सी मुसलमान औरतें होंगी जो पान की दुकान पर बैठी, चाहे बिहारी क्यों ना, तो जाहिर है ये चीजें हमारे लिए एक्सेप्टेबल नहीं। हमें जो है अपनी कौम की साइकोलॉजी उसके अच्छा, दूसरी चीज ये कि आप दूसरे कौमों को देख रहे हैं, औरत का घर से पूरा दिन बाहर निकलना किस किस्म के मसाइल पैदा कर देता है। हमारी अगली जनरेशन जो है उसकी जिम्मेदारी भी तो दीन पर है, उनको दीन सिखाना, उनको उनके लिए सब कुछ फराहम करना, उनके अंदर जज्बे और अखलाकियात पैदा करना, ये औरत ही का काम है, मर्द तो चला जाता है। तो इसका मतलब है कि उसके बाद 4-5 घंटे स्पेयर हैं जिसके लिए हम वर्कशॉप करते हैं कि ये 4-5 घंटे सिर्फ उस औरत के, और सास की नजर नहीं होंगे, वो फला की नजर नहीं होंगे, ये सिर्फ उसका है टाइम, वो उसको जिस तरह यूटिलाइज करना चाहे। अब हमने जो काम किया है वो काफी टीडियस जॉब है कि हमने औरतों पर ये थोपा नहीं, जैसे आमतौर पर होता है कि आपको ये चीज बनानी है, ये चीज बनानी है, तो ये हमारा बिजनेस हो गया, हम बिजनेस अपने लिए नहीं कर रहे हैं, हम उनको उठाना चाह रहे हैं, तो इसलिए हम उनसे पूछते हैं कि आपको क्या आता है, जो उनको आता है वो प्रमोट करना शुरू कर दिया। नतीजा ये हुआ कि आज हमारे 150-200 के करीब आइटम हैं, बनते चले गए। उसके बाद जो है वो अब मसला इसके सेल का होता है, हमें गवर्नमेंट ने जो है वो यूपी हैंडीक्राफ्ट एम्पोरियम में बहुत बड़ी स्पेस दी, लेकिन आपको मालूम है कि ये एम्पोरियम जो है ये इस वक्त इनकी क्या सूरत हाल है, तो बिल्कुल डेड हो गए। मॉल्स में हम देखते हैं कि मॉल्स के अंदर जो कल्चर है उसमें हर वक्त सेलिंग हो रही है, लोग खरीद रहे हैं, बेच रहे हैं, तब एक सवाल जहन में आता है कि इतना तो बिजनेस चल रहा है चारों तरफ,
इतना भरा पड़ा है मॉल, हमारे जो गरीब क्यों हैं, इनके हिस्से का कहाँ है? तो इसका मतलब है कि ये कम्युनिटी की अपनी नेग्लिजेंस है कि हम सारा कुछ देख रहे हैं, सब कुछ अवेलेबल है, कर सकते हैं हम, लेकिन हमारा ध्यान नहीं है। तो आज जो मैंने एक खास खास लोगों की मीटिंग बुलाई थी, वो एक तो ये कि ज़कात की तरफ तवज्जो दें, इसका भी ये मकसद मैं वादे करूँगी, कभी हमने अपील नहीं किया, आपने नहीं देखा होगा कि कभी आईवा ने कोई अपील की हो ज़कात की, अपील नहीं करते हम, हम तो चाहते हैं कि लोग दिल से और खुद से आए। दूसरी चीज जो है वो ये कि हम चाहते हमारे पास डेटा बैंक है, हमारे पास हर एरिया के, कल ही हमारा फूड डिस्ट्रीब्यूशन का प्रोग्राम हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, और डिफरेंट स्टेट्स में होता है वो भी, तो उसमें उसका तो एक मतलब उसमें तो देते ही है, लेकिन उसके थ्रू हम डेटा अपने पास जमा करते हैं, हर एरिया का डेटा हमारे पास है। आज आप कहिए कि भाई हम ज़कात देना चाहते हैं, कौन आपके नजदीक जो है वो सबसे ज्यादा मुस्तहिक है, तो हम आप ही को कहेंगे कि भाई फला लेडी है, आप जाके वहां दे के आते हैं। ये भी जरूरी नहीं कि हम हमारे हाथ में दें, मकसद ये नहीं है, मकसद ये है कि हकदार को उसका हक मिले, और वो इसलिए भी कि अगर हम ना बताएं, हम जानते हैं लोगों को, अगर हम ना बताएं कि ये हकदार है, तो फिर हो सकता है कि जो ज़कात देने वाले लोग हैं उनकी ज़कात ही अदा ना हुई हो। ये भी तो सवाल होगा कि हमने हमने बांट दिया लोगों को, खड़े होकर 500 रुपए बांट दिया, ज़कात अदा नहीं हुई आखिर में, तो फिर भी सवाल होगा। तो ये सारी चीजें हमें अगर जहन में रख के हम कोई काम अपने हाथ में लेते हैं, और जिस तरह हमारे साथ ख्वातीन जुड़े हैं, हम चाहते हैं कि वो तमाम हजरात, जैसे आप यूसुफ अफगानी साहब हैं, नसीम साहब हैं, उन्होंने बहुत काम किए हैं, अजय पटेल साहब काम कर रहे हैं, हर एक अपने अपने लेवल पर काम कर रहा है, अपने राशिद अजीम साहब हैं, ये अपने लेवल पर एक तरह का काम कर रहे हैं, इसका जो भी कॉज होते हैं, जिनके प्रमोशन करते हैं। तो एक तो ये समझ लेना चाहिए कि क्योंकि मैं खुद 30 साल से काम कर रही हूँ, तो अब मैं ये चाहूंगी कि लोग मेरी बात पर इस तरह ट्रस्ट करना शुरू करें कि जो आइडिया मैंने डेवलप किया है इतने अरसे के अंदर मेहनत करके, मेरा कोई आप जानते हैं कि मेरा कोई बैकग्राउंड कोई बिजनेस का नहीं है, लेकिन अगर मैं कोई चीज सजेस्ट कर रही हूँ, वो कोई इसको सोशल बिजनेस कह सकते हैं कि सोशली हम काम कर रहे हैं और उसको फिर प्रमोट कर रहे हैं। तो जैसे इन्होंने बताया है डॉक्टर अनीमा ने कि जिस चीज के लिए किसी स्टेट में आर्ट एंड क्राफ्ट पर 15 रुपए मिल रहे थे, एक पूरा वर्क कुर्ती के ऊपर एक पूरा वर्क करने का, वो कुर्ती 5,500 रुपए की यहाँ मार्केट में बिकती है, उस कुर्ती के लिए हम 500 रुपए दे रहे हैं। हम क्यों दे रहे हैं, ये भी प्रैक्टिकल बात है कि हम आज भी उसी रेट पे सेल कर रहे हैं जिस पे लोग सेल कर रहे हैं, उसी में सेल हो रहा है, लेकिन हमने जो है प्रॉफिट्स उसको दिए हैं, प्रॉफिट अपने पास नहीं रखे। तो एक आइडिया ये है। दूसरा आइडिया ये कि जो हम एक ट्रायंगल की बात करते हैं कि कॉर्पोरेट सेक्टर जिसके पास CSR होता है या ऑर्डर्स देते हैं, NGO और मीडिया, इनका ट्रायंगल एक बनना चाहिए। और ये बात हमने जहां जहां भी कही, जैसे एक ये मिस्टर नाडकर्णी जो इकोनॉमिक टाइम्स के एडिटर हैं, उन्होंने एक दफा मुझे बुलाया और से ये कहा कि आपका आइडिया क्या है। तो मैंने आपके सामने यही आइडिया पेश किया कि अगर ये ट्रायंगल बन जाए, क्योंकि सिर्फ मुसलमान बिजनेस नहीं देंगे, बिजनेस कोई भी देगा, और हम क्यों सिर्फ मुसलमान ही सीखे, बिजनेस तो कहीं से भी आ सकता है। तो वो कहने लगे कि मैं अभी हांगकांग से आ रहा हूँ एक कॉन्फ्रेंस अटेंड करके, मुझे हैरत है कि एक रिसर्चर ने अपने रिसर्च की बुनियाद पे यही हल पेश किया कि एक ट्रायंगल बनना चाहिए, कॉर्पोरेट मीडिया एंड NGOs शुड यूनाइट टुगेदर। तो आप अपने तजर्बे की बुनियाद पे आई हैं और वो अपने रिसर्च की बुनियाद पे सॉल्यूशन एक ही, तो इसका मतलब है कि मैं कॉन्फिडेंट हो गई हूँ कि जो रास्ते पे मैं चल रही हूँ और जो तरीके अपने तजर्बा की बुनियाद पर सॉल्यूशन ढूंढे हैं वो सही है। इसी तरह टर्की में एक कॉन्फ्रेंस लास्ट ईयर जिसमें इनवाइट किया गया था, उसमें मैंने अपना पेपर भेजा, गई नहीं थी मैं, लेकिन उन्होंने कहा कि यूनाइटेड नेशन चाह रही है कि पॉवर्टी रिडक्शन के लिए कोई मॉडर्न आइडिया दीजिए नया जो इस जमाने के लिए सूटेबल हो। तो मैंने अपने यही सारे तजर्बात की बेस पर अपना पेपर उन्हें भेजा। उसके बाद उनकी रिपोर्ट आई, उन्होंने कहा कि ये पेपर सबसे ज्यादा हाईलाइट, उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस हैं,
कोई यहाँ और बात नहीं। सारी चीजें ग्रास रूट लेवल से शुरू होती है। इसी तरह निर्मला निकेतन जिसने लास्ट ईयर अपने बच्चों को इंटर्नशिप के लिए आईवा ज्वाइन करवाया, एक साल बच्चे हमारे साथ रहे, हमारा सारा काम उन्होंने देखा जाया। उसके बाद जो उन्होंने रिपोर्ट दी तीनों बच्चों ने, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को गई है क्योंकि ये गवर्नमेंट का इदारा है, तीनों बच्चों ने इतनी एक्सेलेंट रिपोर्ट दी है आईवा पर, तो जाहिर है कि ये कोई हमारे कहने की बात नहीं है, लोग जिस तरह से समझ रहे हैं देख रहे हैं। तो इसका मतलब है कि हमें अब दूसरी हमारे पास कोई ना गुंजाइश है ना रास्ता है सिवाय इसके कि हम इसी तरह ज़कात की जब हम बात कर रहे हैं तो मैं ही कह रही हूँ कि हम 5,000 रुपए सिर्फ एक लेडी पर लगा देते हैं, सिर्फ एक लेडी पर, और उसका खानदान खड़ा हो जाता है। उस 5,000 रुपए से वो 500 से लेकर 1,000 रुपए तक डेली कमा सकती है, डेली कमा सकती है। तो इसका मतलब है कि इतनी आसान चीजें हैं हमारे सामने, और हम लोग लेकिन सिर्फ इतना हम चाहते हैं कि लोग ज्यादा हम लोग कम्युनिटी लेवल पर जुड़े और एक दूसरे को सपोर्ट करते हुए आगे बढ़े और फिर इनके काम है। तो लीडर होने का मतलब यही होता है कि हम उनके लिए अपनी खिदमत पेश करें, अपनी सर्विसेज पेश करें, और जब हम तजर्बेकार हो जाते हैं तब हमें ज्यादा भारी जिम्मेदारियां हो जाती है, क्योंकि हमारी एक फोन कॉल से, हमारे कार्ड से, हमारे लेटरहेड से पता नहीं किस किस का फायदा कहां कहां हो जाता है। हम दिन रात इसमें कोशिश में रहते हैं कि अल्लाह ताला पता नहीं किसकी दुआएं कबूल कर ले और किस तरह फॉर्म का भला हो जाए। तो बहरहाल मैं बहुत ज्यादा समाकलाशी नहीं करूंगी। यहाँ पर आईवा के प्रोडक्ट रखे हैं, आपने देखे हैं, और भी बहुत ज्यादा चीजें। मैं कभी आपको इन्वाइट करना चाहूंगी कि वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में आइए जहाँ सारे प्रोडक्ट आप देख सकते हैं सब। और अब ये कोशिश होनी चाहिए कि जैसे हमने एक सिलसिला शुरू किया, हम वो अपने तौर पर जो समझते हैं कि हमने डिफरेंट शहरों में ये सिलसिला शुरू किया कि एक शहर के लोगों को हम कॉल करते हैं कि हम आ रहे हैं आपके शहर में आ रहे हैं, और आईवा की नेशनल एग्जीबिशन लगेगी तो वहां हम जब जाते हैं तो वो सारे इंतजाम करते हैं, कोई बड़ी जगह चूज करते हैं, रहने का इंतजाम, खानों के इंतजाम सब उनकी तरफ से फ्री होता है सारा। और उसके बाद गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को बुलाते हैं, वो लोग चीफ गेस्ट हैं, ये 3 दिन का प्रोग्राम होता है। इस प्रोग्राम में आईवा की लेडीज एक दूसरे के साथ एक्सचेंज करती हैं अपने आइटम्स को, कपड़ा है तो वो इससे कपड़ा खरीद रही है, ये उनके आइटम ले रही है, ये उनके आइटम, ऐसे एक्सचेंज होता है। दूसरा है कि वहां के ट्रेडर्स आते हैं। तो अभी रिसेंटली हमने भोपाल में एक की है एग्जीबिशन, तो आपको हैरत होगी कि ये जो मोमिनाना एक ताल्लुक होता है, जो हमारा एक रिश्ता है, मोमिन का जो रिश्ता है, इसकी कहना चाहिए खूबी जो है ना वो कितनी जबरदस्त है कि आप कभी तसव्वुर कर सकते हैं कि पूरी नेशनल एग्जीबिशन सिर्फ 1.5 लाख में हुई हो, सिर्फ 1.5 लाख खर्च ही नहीं हुआ, सब मिलजुल के कर रहे हैं काम, तो कोई खर्च नहीं, फायदा सारा 100% इनको हुआ। जब ट्रेडर्स आते हैं इनसे ये टाई अप करते हैं, जो नेट प्रॉफिट इनके हाथ में, आईवा सिर्फ एक इनका एक जरिया है, आईवा सर्टेन परसेंटेज 10% इनके यहाँ रखेगी लेकिन प्रॉफिट जो है वो ज्यादा एक हो जाए। तो बहरहाल ये कुछ आइडियाज हैं, और भी बहुत कुछ कहने को है, लेकिन मैं अब चाहूंगी कि आप लोग अपना आइडियाज हमसे शेयर कीजिए और बताइए कि किस तरह आगे बढ़ा है, कैसे काम किया जाए, क्योंकि ये दुनिया तो बन चुकी है। अब हम देखिए दुनिया में, मैं आपको ये भी बताना चाहूंगी कि लुलू मॉल है जो यूसुफ शाह के मॉल है दुबई में, पूरे मिडिल ईस्ट में 127 मॉल है उनके, सिर्फ ओमान में 18 मॉल है। ओमान की कुछ इंडियन लेडीज 30 लेडीज जिनके साथ मेरा बहुत ज्यादा इंटरेक्शन है, उन्होंने हमारे प्रोडक्ट्स मंगवाए और उन्होंने कहा कि यहाँ का काम हम करेंगे, हम लुलू मॉल में इनको या तो हम स्पेस लेंगे 18 मॉल में और इस तरह हम इनके प्रोडक्ट को वहां पर सेल करेंगे। जो हम चाहते हैं कि ज्यादा ज्यादा जितना निकलेगा माल उतना ही इनका फायदा होगा।
तो वो लोग वहां काम कर रहे हैं, खुद में कोचीन गई बाकायदा सफर करके सारा स्टफ लेके गई है, मगर जिस तरह आप देखते हैं कि इनके जो मार्केटिंग इंचार्ज होते हैं उनका जज्बा कुछ उन तक तो रसाई हो ही नहीं पा रही। तो अगर आप लोगों की रसाई हो उन तक, उनसे बात हो कि भाई ये सारे लोग तैयार हैं, काम करने के लिए तैयार हैं, काम करवाने वाले भी तैयार हैं, पूरी टीमें बनी हुई हैं, और क्या चाहिए, आप क्यों नहीं ले सकते, आपका जो रेट है आप कहते हैं कि हर प्रोडक्ट उन्हें 10 रियाल में चाहिए, उमानी रियाल 10। जो प्रोडक्ट हम यहाँ 2500 का सेल कर रहे हैं वो भी हमने डिप्लोमेटिकली करके उसको भी लिया है 10 रियाल में, हमने कहा ठीक है आप ले लें, हम 600 रुपए की चीज को भी 10 रियाल में और 2500 की चीज को भी 10 रियाल में, हमने वो चैनल बना दिया। जगह तो दी हमको मगर 2 साल हो गए जगह नहीं मिल रही है, तो लोग कहने होगी लेकिन ये आप जैसे हजरात अगर साथ में आएंगे तो आप लोगों की रसाई और आगे तक है, आप लोग उनसे बात कर सकते हैं। अगर ये चैनल मिल जाए तो फिर आप सोचिए कि जो आर्ट एंड क्राफ्ट मुसलमान औरत के हाथ में है पूरे हिंदुस्तान के अंदर, जो वो इतनी खूबियों से बना रही है और हमने उसको भी मॉडिफाई किया, उससे भी नई चीजें मंगवा रहे हैं और रेट में भी कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार है, तो मुझे लगता है कि ये मसला बहुत ज्यादा दिन नहीं लेगा, जल्दी हल हो जाएगा, जो चैनल अब बन चुका है वो जल्दी हल हो जाएगा और हम लोग सिस्टमेटिकली काम करेंगे। तो मैं चाहूंगी कि अब यूसुफ भाई हैं, अपने नसीब साहब हैं, नसीब सिद्दीकी साहब और भी जो यहाँ पे मौजूद हैं खवातीन भी, वो भी अपनी राय दें हमको और बताएं कि किस किस्म के कमेंट हैं। काम है जिस कामों की जरूरत है उनको उतना प्रमोशन नहीं मिलता है जितना कि गैर हकीकी और दूसरी चीजों को मिलता है। मुझे अफसोस है वहां ने जब कल मैसेज किया था कि वो 2 तारीख को जकात पे कोई प्रोग्राम करना चाहती हैं, तो मुझे लगा कि बड़ा प्रोग्राम होगा, शानदार होगा, 200-500 लोग आएंगे, तो मैंने टेलीफोन पर भी हमारी कुछ गुफ्तगू हुई थी, लेकिन यूसुफ भाई ये बहुत बदकिस्मती है कि अगर आप मिलिंद देवा का इस्तेमाल करें और हम शरद पवार के करें तो 1000 लोग आ जाते हैं और कौम के लोग बहुत बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं, है ना। अब समझिए सुबह आपके दोस्त अंग्रेज जो है वो सैलरी खिलाएगा, कम से कम 5-10 लाख रुपए का भी वो खर्च करेगा, ज्यादा होगा, तो हमारी कौम जो है वो इसी तरीके के कामों में लगी हुई है। सियासी लीडरों के पीछे लाखों रुपए खर्च हो रहे हैं लेकिन जो दर्द जो है कौम के लीडरों को लेकर चलना चाहिए, कौम के उन्माद को लेकर चलना चाहिए, कौम के जो और हजरात हैं हमदर्द हजरात हैं वो लेकर चल रहे हैं, हमारा ऐसा कहना कि वो नहीं लेकर चल रहे हैं लेकिन जिस शिद्दत के साथ लेकर चलना चाहिए, जहां पे हम लोगों की नजर होनी चाहिए वहां तक युसुफाई नहीं पहुंच रही है। और इसके लिए हम लोगों को जो है आईवा का और उन्मादा का शुक्रगुजार होना चाहिए कि जकात की एक उन्होंने बहुत अच्छी एक तरकीब पेश की है हम लोगों के लिए। जकात तो सभी लोग निकाल रहे हैं, हम समझते हैं कि जो सारे हैसियत लोग हैं, लेकिन वो उसके मुस्तहक तक पहुंचती है कि नहीं ये बड़ा मसला है। जो सवाल आपने अभी मदरसों का किया, ये सवाल पिछले मैं यूसुफ भाई कई सालों से बोल रहा हूँ, लेकिन लोग कहते हैं कि तुम इस पर बोलना बंद करो वरना जो है वो उलमा हजरात और मौलाना और मदरसे वाले तुम्हारे खिलाफ हो जाएंगे, राष्ट्रवादी कांग्रेस को जो थोड़ा बहुत वोट मिलता है तुम्हारे कहने से वो भी बंद हो जाएगा। क्योंकि मैं पूछता हूँ कि मैंने उनको बोला कि मेरा एक गांव है नाहरात में, उसका नाम है पठनपुर नवाब में तहसील में, उस गांव में करीब 40 घर हैं जिसमें 4 फकीर हैं और 36 जो है वो शेख हैं, सब सिद्दीकी और फारूकी हैं। यहाँ जो नागपाड़ा जंक्शन पे फारूकी स्टोर नेशनल स्टोर होता था, पूरे हिंदुस्तान के नेशनल फॉर्म जिनके हाथ में जो रिंगजीन होती थी वो उसके मालक होते थे, वो भी हमारे कजिन है, हमारे पड़ोसी, हमारे गांव के। लेकिन हमारे गांव में भी जो मदरसा चलता है और पड़ोस में भी चलता है
मौलवी साहब रमजान के महीने में आके मुंबई में उसकी भी ज़कात लिया करते हैं। तो मैंने एक बार पूछा कि 36 शेखों के बच्चे जो पढ़ने जाते हैं, 4 फकीरों के बच्चे जाते हैं और 36 शेख घरानों के बच्चे जाते हैं, तो गोया मौलवी की तनख्वाह जो है मुंबई से आने वाली ज़कात से उनको अलग की जा रही है। तो इस पर हमें गौर करना होगा कि कोई 10 वहां जरूरतमंद बच्चे होंगे जिनके वालदैन नहीं होंगे या उनके वालिद नहीं होंगे, कोई नहीं होगा, लेकिन 40 हैसियत वाले लोगों के बच्चे जिनके घर में गाड़ी है, खेती है, बगीचा है, उनके भी बच्चे पढ़ रहे हैं। तो बोले ये ज़कात जो है हम उनके गरीबों के तुफैल में अमीरों के बच्चे जो है वो पढ़ रहे हैं। इस पर बहुत एक बहुत रिसर्च की जरूरत है जो है आपके पास निर्माण लेते हैं, टाटा इंस्टीट्यूट है। हम तो कहते हैं कि ये कई लोग इस पर इतराज करेंगे मुसलमानों के बड़ी चीज़ों को आप क्यों ओपन कर रहे हैं, लेकिन हमें इस बार जो जरूरत है नीडी लोगों तक पहुंचने की जरूरत है। तो इस पर भी रिसर्च हो कि बिहार के, बंगाल के, उड़ीसा के, आसाम के, कश्मीर के ये जो रसीदें पूरे मुंबई में और दुनिया में जाती हैं इनके पैसे जो तो भाई सही इस्तेमाल हो रहे हैं। ज़कात हम लोग जो निकालते हैं, आपने एक बहुत अच्छी चीज पेश की, इसका कोई एक सेंट्रल अगर कोई मरकज हो सकता है, कोई मरकजियत हो सकती है कि जैसे मान लीजिए अगर गोया कोई 10 रुपए ज़कात निकाल रहा है तो उसका 10% कम से कम जो है, 1 रुपए 1000 निकाल रहा है तो उसका 100 रुपए, 1 लाख निकाल रहा है तो उसका 10,000, कोई आगरा में जाए या इस तरीके से जाए। हम लोगों की ये अभी शुरुआत है, मैं तो शुरुआत है, आज इस पर हम लोग बहुत ज्यादा तत्परा, लेकिन यूसुफ भाई ऐसे लोग अगर ये जाए लेंगे तो बम्बई में हम समझते हैं कि 100-200 करोड़ के करीब तो यूसुफ भाई अकेले ही जो है वो करवा सकते हैं, वो अगर बिल्डिंग लाइन में। और इनसे जो लोग निकालते हैं, मैंने आप कहा जैसे अल्लामा फैमिली है, दूसरे हैं, बड़े बड़े लोग हैं, अगर उनके पास कोई 10-20 लोग जाकर कहें वो निकालते होंगे, यकीन वो बहुत नेक काम कर रहे हैं, कांसेकर साहब थे और लोग हैं, अगर उनके जाके कहें कि भाई आईवा ऐसी या और अगर ऐसी दूसरी कोई इंस्टीट्यूशन है जो गरीबों के घरों तक पहुंच के उनकी मदद कर रही है, तो आप अपने ज़कात का एक हिस्सा, अगर आप 1 करोड़ निकाल रहे हैं तो उसमें 5 लाख रुपए, 2 लाख रुपए, 4 लाख रुपए वो हम आईवा को देंगी, आप ढूंढ कर आप जो है इनकी मदद से इस्तेमाल कर सकती है। और जिस तरीके से आपके प्रोडक्ट हैं यकीनन बहुत ही खूबसूरत हैं, बहुत अच्छे हैं, बड़े दिल को अच्छे लगने वाले हैं, और सबसे बड़ी बात है कि इसमें जो मेहनत और ईमानदारी से जो ये बनाया गया है उसकी तो कोई कीमत नहीं हो सकती है, लेकिन इसके लिए, इसके प्रमोशन के लिए मुझे लगता है कि आपको और मेहनत करनी पड़ेगी। बहुत सारे लोगों के साथ मशवरा, आप यूसुफ भाई को पकड़ लीजिए, ये हम सब के गुरु हैं इस मामले में, सोशल फील्ड के हैं तो पॉलिटिक्स में, लेकिन ये इसके गुरु हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ों को हमने देखा है, ये इवेंट मैनेजमेंट के बादशाह हैं, ये चाहेंगे तो इनके पास बड़ी टीमें हैं, ये लगा देंगे और इंशाल्लाह ये जो आपका जो कारवा है ये बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ेगा। और इसी के साथ मैं अपने आप कैसे करेंगे, आप जिस तरीके से चाहेंगे हम तो आपके साथ, आप जैसे चाहें कामे घर में सुखने हर तरीके से आप बैठेंगे, एक बार हम आपके साथ इंशाल्लाह अलग से बैठेंगे, हम देख लेंगे कि हमारे पास जो रेडीमेड हम लोगों के पास जो चीजें होती है, हम लोग पॉलिटिक्स में है तो यकीनन पूरे महाराष्ट्र में हर जिले में 200-500 लोग जानकार लोग हैं, उनमें 10-20-50 लेडीज औरतें भी हैं, मर्द भी हैं, तो किस तरीके से इसको हम उनके जरिए एक बार उन लोगों को बुला सकते हैं, आपके साथ उनकी मीटिंग करा सकते हैं, सोशल ग्रुप है तो उनके साथ करा सकते हैं, भाई ये मिशन बढ़ाना है। और आप यूसुफ भाई को पकड़ लीजिए, ये बताएंगे ये हेड ऑफिस है, हम लोग जो है रीजनल ऑफिस है, इंशाल्लाह काम आगे बढ़े, ये जल्दी नहीं है। बड़ी खुशी की बात है कि आपने यहाँ को बुलाया और पहली बार इस लायक समझा कि हम यहाँ पर बैठे हैं आपकी बात सुने, और ये उम्मीद भी आपको है कि हम लोग कुछ कर सकते हैं, ये अल्लाह का बड़ा शुक्र है। मैं एंटर हुआ तो हमारी बच्ची की बात कर रही थी तो बाद में आपको सुना, बड़ा अच्छा लगा, लेकिन एक 2-3 बात मेरे जहन में जो मुझे हिस्सा में जाना है तो मैं बात बोल के लूंगा। एक तो आपने कहा आपने जो प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया है इसमें जो मेहनत होनी चाहिए आपने बिल्कुल की होगी, लेकिन जो हम लोग अट्ठा की मेहनत कर रहे वाले डिफरेंट है, तो चाहे उस तो मैं कुछ रमजान के महीने में कुछ करने की कोशिश करूंगा, चाहे 200-300-400 लोग हो और वहीं की बातें हो जो आपने बातें हो, और ऐसे देखेंगे कि मतलब वहाँ ऐसे लोग हो जो इमीडिएटली आपको वहीं आपसे बात करके आपसे बात को आगे बढ़ाने की कोशिश करें। दूसरा ये है कि जब तक हमारे लोग
नाम चाहते हैं, शोहरत चाहते हैं, इज्जत चाहते हैं, तालियां चाहते हैं, हार चाहते हैं ना, ये कमजोरिया भी लोगों में होती है। वो समझ जाता हूँ कि वो कमजोर है, कहाँ कहाँ गिरे थे तो उनके उनको बुला लेंगे यार। और दूसरा ये कि आपने जो बताया 5,000 रुपये में अगर कुछ हो सकता है कि मतलब वो बच्ची है और कुछ 1,000 रुपये में यहाँ कमा सकती है 2,000 रुपये, तो वो स्कीम बना के दीजिए मुझे, तो इंशाल्लाह उसको मैं आज से ही काम शुरू करता हूँ। तो आपको मतलब रोज कुछ नाम भेजूंगा मैं आपको नाम नंबर के साथ में, और जहाँ से पैसा भी आपको पहुँच जाएगा मेरी जल्दी भाई, अगर आप अकाउंट में बता दो पैसा पहुँच जाएगा। क्यों मतलब इसलिए करके मैंने सेवा के लिए काम शुरू किया, सेवा के लिए 5,000 पर पर्सन का मैंने शुरू किया, तो अभी तक मुझे 5 लाख परिवार आ चुका है अभी तक। तो ये हमने मतलब खाली फोन पर ज़्यादा भी मेहनत की नहीं, लेकिन आपका काम उससे बड़ा है तो उसमें ज़्यादा मेहनत करेंगे इंशाल्लाह। तो मैं चाहूँगा बॉम्बे के बहुत सारे लोग आपको कॉन्टेक्ट करेंगे और 5,000 पर पर्सन मेरे स्तर से शुरू हो जाएगा आपको। लेकिन ये बड़ी अच्छी बात है, जैसा नसीम भाई ने कहा कि अगर 10 लाख निकालता है तो 10,000 यहाँ दे दे, तो इसमें भी काफ़ी लोग ध्यान में है, इनसे बात की जाएगी। और ज़कात तो आज ही मैं मौलाना कश्मीर से बात कर रहा था कि ज़कात का मसला ऐसा है मुसलमानों के अंदर कि वो समझते हैं कि रमजान निकाल रमजान के बाद दे, तो अनाप शनाप जहाँ मर्जी पड़े दिया पैसा उसने, उसको लगा कि मैं पैसा दे चुका नहीं, ज़कात भूल गए खत्म हो गया मेरी जिम्मेदारी पूरी हो गई, लेकिन ऐसा होता नहीं है। वो गलत सलत आदमी को ज़कात देता है जो हमदार उजमा तक पहुँचती है। तो ये भी मैंने आज मेरे बच्चे से कहा कि बेटा साल भर पढ़ा बांटने के लिए आज का बात करना जरूरी थोड़ी है, तो आज का बोला ये करो वो करो वो करो, तो ये आमतौर मुसलमानों में ये है कि फिर एक महीने में दीजिए फिर बाद में देना बंद कर दिया उसने, मतलब सरकार खैरा राह का सब पे बंद करता है, सरकार समझते सरकार देना जरूरी है तो निकालता है, बाकी पैसा देना बंद कर दिया। तो हमको भी तकलीफ होती है कि आपको जो बात है डोनेशन कर रहे हैं आज बंद हो चुका है डोनेशन, आज सिर्फ सरकार का पैसा ही आता है। हम लोग क्या करते हैं 6 लोगों से जमा करते हैं, सिर्फ 6 सिलेक्टेड लोगों से जमा कर लेते हैं और साल भर निकाल लेते हैं, क्योंकि हमारा काम भी छोटा है ना, किताब बांटना ये सब बांटना फीस बांटना इतना हमारा काम ही, लेकिन बाकी और सारे बहुत बड़े बड़े काम हम लोग करते रहते हैं, लेकिन आपका उससे बड़ा है। तो इंशाल्लाह आज ये बात हो चुकी है हमारी, मैं बहुत जल्दी आपको कॉन्टेक्ट करके मतलब ये रमजान के महीने में अगर आप मुंबई में है तो अच्छा प्रोग्राम दीवान है आप दीवान खास कर देंगे और अच्छे काम लोगों को बुला लेंगे स्टार्ट के लिए, लेकिन हम लोग पहुंचेंगे 2 लाख 10 मिनट पहले, लेकिन बाहर बैठेंगे आधा एक घंटा बैठे इतना भी नहीं बैठे। अच्छा बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम अल्लाह वरहमतुल्लाह। अल्लाह ने हर इंसान को अलग अलग खूबियाँ दी हैं, जो उलमा के बारे में मदारिस के बारे में ज़कात के बारे में जो नसीम सिद्दीकी साहब ने जो अपनी तजवीज़ पेश की, मैं 100% मुत्तफ़िक हूँ, उसका इलाज होना चाहिए, उसकी फिक्र करनी चाहिए कि गैर मुस्लिम की तरफ भी पैसे जा रहे हैं। और लोग अजीब बात है कि मदरसे और मस्जिद के जो दे रहते हैं उसमें समझते हैं कि बहुत सवाब होगा, लेकिन जैसे हमारे इमाम बाजी साहबा जो काम कर रही हैं इसमें हजारों लाखों जो मुस्तहिक औरतें हैं और उनका बहुत बड़ा मसला है उसको लोग निकलने उसको लोग गैर जरूरी समझते हैं। मेरी उन्होंने भाई आपसे यही मशवरा है कि ईसु भाई जो हैं बहुत शानदार काम करते हैं, उनको पकड़ लेते हैं हम लोग और इससे पहले इसी रमजान में बहुत बड़ा प्रोग्राम इसी में करेंगे, उसमें 2-4 आदमी लोग नाम दे रहे हैं, पूरे साल का आपके लिए काफी हो जाएगा, कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो अभी मैं भी रात को वही करके उनको थोड़ा सा क्या तश्की करूंगा इंशाल्लाह हो जाए, वही सब काम करेंगे रोज कराते हैं कि बड़े बड़े लोग उनके सब मिलने वाले हैं और थोड़ा थोड़ा भी दें 5-5, 10-10 लाख दे दें तो आपके हजारों औरतों का काम आपके लिए करना सही हो जाएगा, फैक्ट्री कंपनी चलाने सही मिले दसी मिली तो मेरा जो अपनी भी दुआ है के लाकर में आते हैं। चलो सलाम ले कर अल्लाह जज़ाकअल्लाह खैर फॉर द व्यूज। आई वुड रिक्वेस्ट सिस्टर अनीता हु इज एन एंटरप्रेन्योर एंड ही हैज एंड शी हैज अ होम फर्म नेम गुड ट्री कॉन्सेप्ट। आई वुड कॉल हर फॉर द वर्ड ऑफ थैंक्स स्पीच। आई थिंक इट्स ओके। अस्सलाम वालेकुम सर बरकातहू। फर्स्ट ऑफ ऑल डेफिनेटली ऑल प्रेज इज टू अल्लाह सुभान ताला हु मेड दिस इवेंट पॉसिबल। नॉट ऑडिबल। यस ऑल थैंक्स बिलोंग्स टू अल्लाह सुभान ताला हु मेड दिस इवेंट पॉसिबल अल्हम्दुलिल्लाह। एंड देन देयर इज लॉट्स ऑफ एक्चुअली मेहनत बिहाइंड दिस इवेंट एंड आई रियली थैंक ईच वन ऑफ यू ऑल माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स इन now community who have gathered here for this cause, alhamdulillah, because it's your valuable time, you've sacrificed that and have joined us, and alhamdulillah, and going ahead we need your help and support.
See, just to give you a brief introduction of my background, I am basically a revolt. Now, when I came to this community, I realized that, I would like to work. Being a homemaker, at the same time, I have some spare time and few talents which I would like to utilize. So, when I went into the debt, I realized that Muslim ladies, they have lots of talent, but they are not able to innovate, basically come up with their products. So, what I started with my company, Butri Products, where we supply homemade herbal products, and it is done by mainly Muslim ladies. What I basically do, I promote their product. So that is why I was very encouraged with Sister Uzma Nai. When I met her, I felt that we both are in somewhat same line. So more than willingly, I just jumped in to join with her. And I said, definitely, I will support this team. And it is required. Many sisters, born Muslims or revert Muslims, in revert Muslims, the conditions are very different because they really don't have family background and support. And financially, if you see, I know personally many remote sisters who are really struggling hard. And we offer products, their products basically I promote also. So that is why I joined for this course. And I think all our team members, if you see our background, one is Doctor, mashallah, she's given a lot of time and energy for this. Then Sister Nafisa, mashallah, she was working as an HR, now she is a teacher, mashallah. She's also given her time and energy for this. And I think basically all sisters, Rizwana sisters also there, she's a scholar, mashallah. So I think we all should stand together for this course. Somehow, somewhere I feel this is not being, it's like overseeing. We are not able to, this is a system, much importance is not being given. That is the reality. Not that our Umma is not giving zakat or money. No, that's not the case. Just that it's going unnoticed. So she is mashallah. And she is mashallah, she is an I would say also worker, because her vision is so explicit and different. That is what I liked about her, and that is why I really joined her. So we going ahead, we want all your support. Definitely we made this event possible, but then as I keep repeatedly saying, it's a community work. We all of us have to be united, join together, so that in a Islamic and the higher hijab, we can uplift or basically give some kind of financial support to needy Muslims.